दोस्तों, क्या आपके भी फ़ोन में आवाज़ कम दिया हुआ है? आपके भी फ़ोन का जो आवाज़ है दोस्तों बहुत कम हो गया है और आप भी अपने फ़ोन के आवाज़ को 500% बढ़ाना चाहते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि आप बिल्कुल सही वीडियो को देख रहे हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप पुराने से पुराने फ़ोन के आवाज़ को 500% तक बढ़ा सकते हैं, वह भी सिर्फ अपने फ़ोन में एक ट्रिक को लगाकर। अगर आपके फ़ोन का आवाज़ कम हो गया है तो बहुत ही ईजिली अपने फ़ोन की आवाज़ को 500% बढ़ा सकते हैं। देखिए दोस्तों, जब आपने अपने फ़ोन को ख़रीदा था उस समय आपके फ़ोन का जो आवाज़ था बिल्कुल सही था, पर कुछ दिनों के बाद यानी कुछ सालों के बाद अगर आपके फ़ोन का आवाज़ बिल्कुल कम हो गया है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोन की आवाज़ को फिर से पहले के जैसा कर सकते हैं, या आपके फ़ोन में शुरू से ही आवाज़ बहुत कम दिया हुआ है और आप भी महंगे फ़ोनों के जैसा अपनी फ़ोन के आवाज़ को 500% बढ़ाना चाहते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे बढ़ा सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको हमारी इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। जो सेटिंग मैं बताऊंगा उस सेटिंग को अपने फ़ोन के अंदर में करना होगा, लेकिन उससे पहले हमें आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि दोस्तों अगर अभी तक आप हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन पर दबा के यहाँ ऑल के ऊपर में क्लिक कर दीजिए। तो आइए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आइए दोस्तों इस वीडियो में बताते हैं कि कैसे आप अपने फ़ोन के आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैं दो कंडीशन बताऊंगा। पहला कंडीशन है कि अगर आपने अपने फ़ोन को जब खरीदा था उस वक्त आपके फ़ोन का आवाज़ सही था और धीरे धीरे अगर आवाज़ कम हो गया है तो उनको क्या करना है, और जिनके फ़ोन में शुरू से ही आवाज़ कम है उनके फ़ोन के आवाज़ को कैसे बढ़ाना है। तो पहला कंडीशन बताता हूँ कि जब आपने नया फ़ोन खरीदा था तो आपके फ़ोन का आवाज़ सही था और धीरे धीरे आवाज़ कम हो गया है। उनके लिए दोस्तों करना क्या है, ध्यान से देखिए दोस्तों, जब हम अपने फ़ोन को खरीदते हैं उस समय हमारा फ़ोन नया होता है, हमारे फ़ोन की वॉल्यूम आवाज़ सही होती है और 6 महीना साल भर के बाद हमारे फ़ोन का आवाज़ कम हो जाता है। तो इसका मतलब यह है दोस्तों कि हमारे फ़ोन में जहां स्पीकर दिया होता है वहां पर आप देखोगे कि बारीकी बारीकी छेद होती है। दोस्तों हर फ़ोन में देखोगे, इस फ़ोन में भी देखो स्पीकर है और इस फ़ोन में भी देखो कुछ इस प्रकार का स्पीकर दिया हुआ है। दोस्तों अगर नया फ़ोन लेते समय आवाज़ सही था और धीरे धीरे आवाज़ कम हो गया है तो आपको यहाँ पे करना क्या है कि इस बारीक छेद में एक छोटी सी पिन लेना है और पिन से इस तरीके से इसके अंदर कचरा चला जाता है, उस कचड़े को बाहर निकालना है, यानी धूल मिट्टी चली जाती है जिसके कारण आवाज़ आपका धीरे धीरे कम हो जाता है। तो यह आपको ट्रिक करना है क्योंकि यहाँ पर मिट्टी धूल जम जाने के कारण फ़ोन के आवाज़ कम हो जाते हैं। तो यह कर देखिएगा, अगर आवाज़ सही हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता है तो दूसरा ट्रिक बताता हूँ। दूसरा ट्रिक उनके लिए है कि जिनके फ़ोन में शुरू से ही आवाज़ कम दिया हुआ है और वह अपने फ़ोन के आवाज़ को 500 गुना बढ़ाना चाहते हैं। उसके लिए दोस्तों आप लोगों को करना क्या है, आपके पास चाहे किसी भी कंपनी का फ़ोन है उस फ़ोन की मेन सेटिंग पर जाना है। मेन सेटिंग पर जाते ही हर फ़ोन में एडिशनल सेटिंग नाम की एक सेटिंग होती है, इसके ऊपर में क्लिक करना है। एक्सेसिबिलिटी नाम की एक सेटिंग होती है, इस पर आपको क्लिक करना है। आप यहाँ देखोगे कि एक्सेसिबिलिटी सेटिंग के पास यहाँ पर हेयरिंग नाम की एक सेटिंग है, इस हेयरिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मोनो ऑडियो की एक बटन है, अगर आपके फ़ोन में बंद है तो इसको ऑन कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर ऑडियो बैलेंस का एक ऑप्शन है, इस ऑडियो बैलेंस को आपको बिल्कुल बीचों बीच रखना है। जब बीचों बीच रखोगे तो आपका मोबाइल वाइब्रेशन होगा। तो यह ऑडियो बैलेंस का मतलब यह होता है कि जो हमारे दो कान होते हैं यहाँ लेफ्ट एंड राइट, अगर आपका लेफ्ट कान से कम सुनाई देता है तो आप इस वॉल्यूम को लेफ्ट की तरफ ज़्यादा रखें। राइट कान से अगर आपको कम सुनाई देता है तो आपको इस राइट की तरफ ज़्यादा रखें। तो इसीलिए इसको अगर आप बीचों बीच में रखेंगे तो दोनों कानों में सही आवाज़ आएगी। तो यह उनके लिए है जिनके कान से कम सुनाई पड़ता है। ठीक है, अब आपको यहाँ पर अपने फ़ोन की आवाज़ को इनक्रीज करना है 500%। 500% इंक्रीज करने के लिए आप लोगों को एक छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। एप्लीकेशन का क्या नाम है, आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद में इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। इस एप्लीकेशन का नाम है वॉल्यूम बूस्टर साउंड। 10 लाख डाउनलोडर हैं,
इस ऐप को आपको प्ले स्टोर से सबसे पहले तो डाउनलोड कर लेना है, जिनके फ़ोन में आवाज़ कम है। ठीक है, जैसे ही इस ऐप को डाउनलोड कर लेंगे, यह ऐप इजीली इस तरीके से डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को इस ऐप के अंदर में एक सेटिंग करनी है। इस तरीके से आपको ओपन करना है। ओपन करते ही आपको यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर आपका आवाज़ बढ़ाने का ऑप्शन दिया हुआ है 125%, 150, 175 और मैक्स। अगर आप यहाँ पर 150 या 175% कर देते हैं तो आपके फ़ोन से 175% ज़्यादा आपका आवाज़ यहाँ पर इनक्रीज हो जाएगा। और मैक्स पे करते ही आवाज़ इतना ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा कि दोस्तों विश्वास नहीं कर सकते हो। तो मैं तो यही कहूँगा कि डायरेक्ट मैक्स मत कीजिएगा, 150 या 175 पर करके अपने फ़ोन के आवाज़ को सुनिएगा। आपकी आवाज़ इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी ना दोस्तों, आपको काने पर विश्वास नहीं होगा। एक बार इस एप्लीकेशन में आकर ट्राई करेंगे, उसके बाद आपको ज़्यादा विश्वास होगा। आप अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो इस तरीके से बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर से कर लीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।